भुट्टा पकाए ना ले। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है। और देखिए, मैं जिस घर पहुंचने के बाद ये वीडियो चालू की थी, जब मैं खाना बनाने के लिए चालू की थी, तो तभी से चालू कर दिए थे दूसरा वीडियो भी बनाने के लिए। तो देखिए, मैं तुरंत आई और तुरंत खाना बनाना चालू हो गया मेरा, किचन में काम करना। क्योंकि मेरे घर में बस मेरी सासू माँ है और मेरे ससुर जी हैं, तो इसीलिए तो देखिए, मेरी सास पहले ही चावल और दाल बैठा दी थी चूल्हे पे। फिर मैं आई तो मैं सब्ज़ी बनाने लगी। तो मैं बना रही हूँ सहजन की सब्ज़ी। ये सहजन मेरे घर की है, तो मेरी मम्मी पहले से ही, मेरी सासू माँ तोड़ के रखी हुई थी सहजन हम लोग के लिए, क्योंकि मैं बार बार पूछती रहती थी, इसीलिए। तो मैं सहजन को काट ली हूँ और आलू भी काट ली हूँ। तो मैं सब्ज़ी को छौंक रही हूँ और मेरी सासू माँ चावल को देख रही है कि हुआ है कि नहीं हुआ है। और मैं अभी नहाई नहीं थी, कपड़ा भी चेंज नहीं की थी। सोची पहले बना लेती हूँ, इधर का काम कर लेती हूँ, तो फिर नहाऊंगी। क्योंकि तुरंत ट्रेन से आने के बाद सफ़र करके तुरंत नहीं नहाना चाहिए, तो इसीलिए सोची थोड़ा सा रेस्ट भी मिल जाएगी तभी नहाएंगे। तो इसीलिए मैं सोची चलिए खाना ही बना लेती हूँ। तो ऐसी बात नहीं है कि मैं अकेले कर रही हूँ, मेरी सासू माँ भी कर रही है, क्योंकि उन्हें भी तो पता है कि मैं थक के आई हूँ सफ़र से, तो इसीलिए वो भी मेरी हेल्प कर रही है। और आज ना सहजन की सब्ज़ी जब मैं बनाई थी तो बहुत अच्छी बनी थी, क्योंकि ये सब्ज़ी बना रहे थे, ये मेरे घर का सारा सामान था। आलू, सहजन, प्याज और जो भी मसाले थे वो घर के थे। इस सब्ज़ी में हम टमाटर भी नहीं डाले थे, फिर भी सब्ज़ी इतनी टेस्टी और इतनी अच्छी लगी थी खाने में कि जैसे हम वहाँ बनाते थे उससे भी अच्छी यहाँ का सब्ज़ी थी। और ये पिसा हुआ मसाला है। तो सहजन का सब्ज़ी तो हम पहले भी वीडियो बना चुके हैं, लेकिन ये गांव का है, पहला वीडियो मेरा जा रही है गांव का वीडियो। तो मैं जो ना, ये वीडियो 9 तारीख का ही है, लेकिन इसे मैं आज एडिट कर रही हूँ, क्योंकि मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो मेरे पास कोई भी वीडियो नहीं था शूट किया हुआ, तो मैं सोची कि यही वीडियो है तो मैं यही भेज देती हूँ तब तक के लिए। तो इसीलिए यही वीडियो एडिट करके भेज रही हूँ फ्रेंड्स। तो प्लीज़ आप लोग देखना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा ये पहला वीडियो कैसा बना है। गांव में लोग चूल्हे पे ही बनाते हैं, मेरे घर गैस भी है, लेकिन चूल्हे पे खाना ज़्यादा ही बनती है और मैं भी चूल्हे पे ही बनाती हूँ। हर वीडियो में आपको चूल्हे पे ही बनाते खाना मैं दिखूँगी। तो ये मेरा पहला वीडियो था, तो ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं बनाई थी, छोटा सा ही वीडियो बना था, क्योंकि मैं थक गई थी। तो देखिए, मेरी चावल दाल बन गई है और सब्ज़ी भी बन चुकी है। सब्ज़ी में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगी। मैं दाल छौंकने के लिए कलछुल को आग पे रखी हूँ गर्म होने के लिए। और मैं ना हँस करके अपनी सास से बात कर रही थी, मेरी सास से बात कर रही थी हमसे, और मेरे सर में ना बहुत तेज़ दर्द दे रहा था, तो मैं तुरंत तेल डाली थी सर में। तो बात भी कर रही थी सासू माँ से, और खाना भी बना रही थी बैठ कर के। तो बताइएगा कि मेरा ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा, और प्लीज़ अच्छे अच्छे कमेंट कीजिएगा, गलत कमेंट नहीं कीजिएगा। इसके बारे में भी आपको हम एक बात बताएंगे जो कि मैं आप लोग को नहीं बताई हूँ, तो ज़रूर बताऊँगी, वो दूसरे वीडियो में बताऊँगी। वीडियो अच्छा लगे तभी आप सब्सक्राइब करना, लाइक करना, वरना नहीं करना। तो मेरे चैनल पे जो न्यू है तो मेरा वीडियो देख करके ही सब्सक्राइब करना। भाई बहन ऐसे मत करना, क्योंकि मुझे अच्छे कमेंट चाहिए, गलत कमेंट बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो देखिए, दाल ऐसे गांव में छौंकते हैं चूल्हे पे। और ना, ये दो चूल्हा चूल्हा है, इसे हम लोग दो चूल्हा चूल्हा बोलते हैं। तो आप लोग क्या बोलते हैं तो ज़रूर बताइएगा। और मेरी सास माँ भी यहीं पे बैठी हुई है, वो भी कर रही है और मैं भी कर रही हूँ। तो देखिए, मेरी सब्ज़ी भी भून चुकी है और मैं इसमें डाल दूँगी अब
पानी, क्योंकि सब्ज़ी भून चुकी है इसीलिए। तो सब्ज़ी ना बहुत अच्छी लगी थी, बहुत टेस्टी लगी थी। तो देखिए इसमें मैं स्वाद के अनुसार पानी डाल दूँगी और मिलेंगे दोपहर में। तो ये देखिए ये दोपहर का टाइम था जहाँ अंश खेल रहे हैं और मैं लेटी थी तो थोड़ा सा वीडियो बना ली। अब ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाऊँगी। मिलेंगे अगले वीडियो में। बाय बाय।